सुबह हो गई दूध दो, सुबह हो गई दूध दो। भूख के मारे लौट रहा हूँ, दे दो जल्दी, दे दो जल्दी। ला रही हूँ, 2 मिनट रुको, ला रही हूँ। मटक मटक के ला रही, थोड़ा सा सब्र करो। मुझको ना तरसाओ मम्मी, जल्दी जल्दी लाओ मम्मी। हल्दी वाला दूध लाओ, हल्दी वाला दूध लाओ। हल्दी वाला दूध पियो, जल्दी जल्दी दूध पियो। जल्दी जल्दी बड़े हो जाओ, सर्दी को दूर भगाओ। चलिए शुरू करते हैं, लेट्स स्टार्ट द वीडियो। बदलते हुए मौसम में बच्चों को सर्दी बहुत लगती है। कभी जुकाम हो जाता है, कभी बुखार हो जाता है। तो ऐसे में उनका इम्यूनिटी सिस्टम मजबूत रहे, उसके लिए हम एक स्पेशल दूध तैयार करते हैं। उसमें केवल 3 चीज़ों की ज़रूरत है, लेकिन अगर आप रेगुलर देंगे तो बच्चों की सर्दी जुकाम सब दूर हो जाएगा। इसके लिए हमने 2 कप दूध लिया है। दूध में आधा चम्मच हल्दी डाल दिया है और 2 चम्मच शक्कर डाल दिया है। इसको डाल के हम दूध को 15 मिनट तक बॉयल करेंगे स्लो फ्लेम पे, जिससे हल्दी का पूरा अर्क उसमें आ जाए। और शक्कर तो बच्चों को पसंद ही होती है, शक्कर इसमें थोड़ी ज़्यादा रखेंगे। सब डाल के हम दूध को उबाल लेंगे। इस प्रकार से दूध अगर पीने को देंगे बदलते हुए मौसम में, तो बच्चों को हल्दी में एंटीबायोटिक होता है, उससे बच्चों को नुकसान नहीं होता, फ़ायदा ही होता है। और उनका अंदर पहले तो शुद्ध ताज़ा दूध मिलता था बच्चों को, लेकिन अब तो मिलावटी दूध मिलता है। इसलिए बच्चों को दूध में कुछ मिला कर देंगे, हॉर्लिक्स और ये सब मिला के देते हैं तो ज़्यादा असर नहीं करता है। लेकिन अगर हम इसमें अगर मेवा भी मिला देंगे तो बहुत अच्छा असर करता है। लेकिन बच्चे सुबह सुबह मेवा खाना पसंद नहीं करते हैं ना, पिसा हुआ। छोटे बच्चे होते हैं तो उसमें थोड़ा सा हल्दी मिला दें, शक्कर मिला दें और लास्ट में थोड़ी सी केसर मिला दें। वो ये दूध बना के देंगे तो बच्चे प्रेम से पी भी लेंगे और उनको अच्छा भी लगेगा। अब हमारे दूध में उबाल आ रही है। इस प्रकार से जब उबलने को तैयार हो जाए, 3 बार उबालना है। 1 बार नहीं उबालना है, 3 बार जब तक हम उबाल लेंगे तभी हम इस गैस की फ्लेम बंद करेंगे। इस प्रकार से जब दूध उबलने लगे तो गैस की फ्लेम स्लो कर दें। उबल शांत हो जा, बैठ जा। उबल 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 बा। बैठ जा, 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 बैठ जा। उबल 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 उबल। बैठ जा, बैठ जा, बैठ जा, बैठ जा, बैठ जा। उबल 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 उबल। इस प्रकार से डांट के बैठा दे, बैठ के खड़ा कर दे। हमारा दूध बन के रेडी है। अब एक गिलास लेंगे, गिलास में दूध को छान लेंगे। आप शीशे के गिलास में दें या स्टील के गिलास में दें, वो आपकी मर्ज़ी। छान लें जिससे कि हमारे दूध में जो भी थोड़ी बहुत गंदगी हो निकल जाए। अब दूध में हमें केसर डालना है। केसर डालें अगर आपके पास हो तो ठीक है, नहीं तो कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। लेकिन केसर बहुत फ़ायदा करता है हल्दी के साथ, इसलिए अगर हो आपके पास तो 3-4 लच्छे डाल दें, 4-5। और इस तरीके से कि दूध अगर बना के रोज़ अपने बच्चों को मॉर्निंग में देंगे तो बच्चों का स्टेमिना भी मजबूत होगा और बच्चे बहुत ही हेल्दी रहेंगे। अगर चोट वोट लगती है तो उनके जल्दी घाव बढ़ जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू।